मित्रों नमस्कार। मैं आप सबों के मध्य आज एक बहुत ही विलक्षण चूर्ण आयुर्वेद का बहुत ही सुंदर योग तालिश आदि चूर्ण के बारे में आपको बतलाने जा रहा हूँ। मित्रों, बदलते हुए मौसम में आपका यह चूर्ण काफ़ी उपयोगी साबित होने वाला है। आज का यह प्रकरण आपको आने वाली मौसम के परिवर्तन से जो बीमारियां हैं उसके उपचार हेतु तालिश आदि चूर्ण का उपयोग आपके लिए इसकी जानकारी अति महत्वपूर्ण साबित होने जा रही है। मित्रों, इस चूर्ण के सेवन से विशेष रूप से खांसी, सूखी खांसी, जीर्ण ज्वर, भूख की कमी, संग्रहणी एवं भोजन के प्रति अरुचि और पाचन शक्ति की कमी आदि विकारों में इसका बहुत ही सुंदर प्रभाव है। मित्रों, इसका प्रयोग श्वास की समस्या होने पर भी आप कर सकते हैं। सूखी खांसी में विशेष रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। वात या पित्त प्रकोप के कारण कफ सूख जाते हैं, छाती में बैठ जाते हैं, काफी खांसने के बावजूद भी कफ नहीं निकलता एवं खांसी का दौरा पड़ने लगता है। विशेषकर सोने के समय, रात्रि के समय में इसका प्रभाव काफ़ी उग्र हो जाता है। इस खांसी में ज़्यादा खांसी होना, बहुत ज़्यादा खांसना और बहुत खांसने के बावजूद भी कफ का न निकलना या थोड़ा निकलना इसका विशेष लक्षण है। बहुत प्रयास करने के बावजूद भी इस खांसी में थोड़ा सा पीला कफ निकलता है और कुछ देर के लिए शांति की प्राप्ति होती है। खांसते समय छाती में मीठा मीठा दर्द होना भी इसके लक्षण हैं। नसों में खिंचाव हो जाते हैं, आंखों से पानी आने लगती है। इसमें खांसी ज़्यादा होता है, कफ कम निकलता है। इसके शांति के लिए खांसते समय अगर गोल मिर्च मुंह में रख लें या लौंग तो इसमें कुछ देर के लिए राहत अवश्य मिल जाती है। कंठ का सूखना, आँख का चेहरा का लाल हो जाना आदि प्रकार के उपद्रव इसमें विशेष रूप से देखे जाते हैं। मित्रों, 3 से 4 ग्राम तक यह चूर्ण मधु के साथ आप ले सकते हैं। मधु ना हो तो इसका प्रयोग आप घी के साथ भी कर सकते हैं। मित्रों, इसका प्रयोग खांसी की अवस्था को देखते हुए 2 से 3 बार सुबह, दोपहर, शाम कर सकते हैं। इस दवा को खाने के बाद तुरंत बाद जल का ग्रहण न करें, पानी न पिए। पानी पीने से इस दवा का प्रभाव कम हो जाता है। मित्रों, अतः पानी का प्रयोग बिल्कुल कम से कम आधे घंटे तक ना ही करें तो अच्छा है। और अगर आप इस बीमारी में पानी का प्रयोग करते हैं तो तुलसी एवं गोल मिर्च का मिला हुआ जल का सेवन करें। मित्रों, ऐसी दशा में जब उग्र रूप खांसी धारण कर लेता है तो तालिश आदि चूर्ण का उपयोग से शीघ्र ही लाभ होता है, क्योंकि यह कफ को पिघलाकर बाहर निकाल देता है, पित्त की गर्मी को शांत करता है एवं शरीर में तरावट बनाए रखता है। श्वास नली में भी कफ के जम जाने से परेशानी होती है, श्वास फूलता है। खांसी इस दवा के प्रयोग से सांस के प्रॉब्लम को में भी काफ़ी राहत मिलता है। इसके अतिरिक्त अरुचि आदि को नष्ट करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। मित्रों,
इस दवा का प्रयोग आप करें और खांसी के तकलीफ़ों से मुक्ति पाएं। मेरा उद्देश्य यही है कि इस सीज़न में खांसी से संबंधित जो आपकी परेशानियां होती हैं उस परेशानियां में आपको राहत प्राप्त हो। धन्यवाद मित्रों। अगर यह कंटेंट पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर दें। धन्यवाद।